We started with one concept that is called the central dogma of molecular biology. I hope it's visible. दिख रहा है ना? Is it visible ना? Clearly? Visible. ठीक. अच्छा, what is central dogma of molecular biology? Unidirectional flow of genetic information. Unidirectional. Unidirectional flow of genetic information from DNA to RNA and RNA to protein. क्योंकि DNA को है जेनेटिक मटेरियल है डीएनए इज जेनेटिक मटेरियल एंड फ्रॉम डीएनए यू सिंथेसाइज आरएनए एंड फ्रॉम आरएनए यू मेक प्रोटीन्स एंड प्रोटीन्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर कैरेक्टर्स पूरा 10th स्टैंडर्ड में पढ़ा है तो यहां देखो जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन डीएनए में है वो एक ही तरफ मूव हो रहा है यूनिडायरेक्शनल फ्लो हो रहा है सो इट इज कॉल्ड एज सेंट्रल डॉग्मा ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी सो यूनिडायरेक्शनल फ्लो ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन फ्रॉम डीएनए टू आरएनए आरएनए टू प्रोटीन अगर कोई डाउट्स है तो क्लियर करो जल्दी से इफ यू हैव एनी डाउट्स लेट मी नो Have any doubts? Let me know. No doubts? Anybody? Preeti, Ekta, Good Shepherd students. If there is any doubts, let me know. No doubts. ठीक है. इसको थोड़ा सा elaborate करने unidirectional flow of genetic information. Besides this, from a DNA, I can synthesize a DNA one more. मैं DNA से DNA बना सकता हूँ, DNA से RNA बना सकता हूँ. Remember, now, अब ये जो DNA से DNA बना रहे हो, इस प्रोसेस को बोलते हैं replication. This process is called as replication. जब आप DNA से RNA बनाओगे, इसको बोलते हैं transcription. Transcription. फिर जब RNA से आप protein बनाओगे, इसको बोलते हैं translation. और simply protein synthesis. Am I clear to all? Am I clear to all? Clear? अब DNA से DNA अगर आप बना रहे हो तो इट इज रेप्लिकेशन और इसके लिए जो एंजाइम लगता है दैट इज DNA पॉलीमरेज
मैं लिख रहा हूं डीएनए पॉलीमरेज इज रिस्पॉन्सिबल फॉर रेप्लिकेशन। अभी जब ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है the enzyme responsible for synthesis of RNA is RNA polymerase. So DNA से RNA बना रहा है तो RNA polymerase, DNA से DNA बना रहा है वो तो DNA polymerase. और ये जो translation कर रहे हैं protein synthesis, who are the protein factories? Ribosomes. तो इसके लिए ribosomes responsible. Clarify? Now, remember this part is central domain. DNA to RNA, RNA to protein. Now, am I clear to all? Am I clear to all? Am I clear to all? Yeah, DNA polymerase 3. There are different types of this. वो specifically हम बाद में जाएंगे. Clear है? Any doubts? Anybody want me to revise? कुछ भी doubts है तो clear कर लो. ये बहुत important है. आज आपको replication भी पढ़ना है, transcription भी पढ़ना है, translation भी पढ़ना है. Detail में. कुछ doubts है? Clear? जी. Now. See, very important concept. Next headline. Reverse transcription. Next headline. Reverse transcription. Next headline. Now, what is this reverse transcription? Now, reverse transcription का मतलब है From RNA, you synthesize back DNA. RNA से उल्टा आप DNA बना सकते हैं. Now, this process is called as reverse transcription. And the enzyme responsible for this enzyme का नाम है reverse transcriptase. The enzyme responsible is reverse transcriptase. And this reverse transcription is discovered by This is discovered by Temin. That is why it is also called as Teminism. Reverse transcription is also called as Teminism. KCET already asked question. NEET already asked question. Reverse transcriptase already asked question. Understand, this is central dogma, this is the reverse transcription, enzyme responsible is a reverse transcriptase, discovered by Temin, therefore also known as Teminism. Kuch doubts hai, to clear kijiye jaldi se. Kuch doubts hai, to clear kijiye. Any doubts, let me know. Reply me fast. Any doubts, let me know. I hope you can able to hear me. No doubts. ठीक है. अब थोड़ा सा अलीन चार्ट कैसे पढ़ना है. आई एम नॉट गुड एट ऑपरेटिंग मोबाइल. चार्ट कैसे पढ़ना है मुझे मालूम नहीं. आई मिस योर
मैंने आपका ये मिस किया। ठीक है, अच्छा अब थोड़ा सा ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन के बारे में देख लेते हैं, लिखा था सेंट्रल डॉग्मा लिखा था। अब क्वेश्चन आता है सर ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहां होता है, कौन से ऑर्गेनिज्म में होता है? ये होता है इन सम वायरसेस टेक्स प्लेस इन सम वायरस, ये कुछ वायरसेस में होता है। एग्जाम्पल विच हैव आरएनए एज जेनेटिक मटेरियल, जैसे फॉर एग्जाम्पल एच आई वी वायरस, पोलियो वायरस, आई होप यू ऑलरेडी नो एच आई वी वायरस से डीएनए इज नॉट द जेनेटिक मटेरियल, इट इज आरएनए। लेकिन याद रखना एच आई वी जैसे ही बॉडी के अंदर जाएगा अपने आरएनए को डीएनए में बदल देगा, बाय विच मेथड? बाय रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, विद द हेल्प ऑफ विच एंजाइम? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। एम आई क्लियर? तो एच आई वी का जो जेनेटिक मटेरियल है वो है आरएनए, और एच आई वी जब बॉडी में जाएगा व्हेन इट एंटर्स द बॉडी इट कन्वर्ट्स इट्स आरएनए इनटू डीएनए, तो आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट कर देगा। प्रोसेस कॉल्ड रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन एंड एंजाइम रिस्पॉन्सिबल इज रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। कुछ डाउट्स हैं? Any doubts? If there is any problem, let me know. Can DNA directly produce protein? No. DNA directly protein नहीं produce कर सकता। ठीक है, सेंट्रल डॉग्मा मीन्स व्हाट? डीएनए टू आरएनए, आरएनए टू प्रोटीन, यूनिडायरेक्शनल फ्लो ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन इज सेंट्रल डॉग्मा, करेक्ट है? अब दूसरा डेफिनेशन था रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। व्हाट वी आर डूइंग हियर इज फ्रॉम द आरएनए हम उल्टा डीएनए बना रहे हैं, रिवर्स डीएनए बना रहे हैं। सो फ्रॉम आरएनए सिंथेसाइजिंग डीएनए तो उल्टा हो गया, जैसे डीएनए फ्रॉम डीएनए टू आरएनए एंड फ्रॉम आरएनए टू प्रोटीन, दिस इज सेंट्रल डॉग्मा। नाउ व्हाट वी आर डूइंग, वी आर डूइंग सिंथेसाइजिंग डीएनए बाय यूजिंग आरएनए, तो ये उल्टा हो गया, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड एज रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। और एंजाइम रिस्पॉन्सिबल है कौन? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, दिस इज द एंजाइम रिस्पॉन्सिबल, प्रोसेस इज दिस, एंड दिस रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन इज डिस्कवर्ड बाय टेमिन, इट इज डिस्कवर्ड बाय टेमिन, दैट इज व्हाई रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन इज आल्सो नोन एज टेमिनिज्म। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन का और एक नाम क्या है? टेमिनिज्म। व्हाई टेमिनिज्म? डिस्कवर्ड बाय टेमिन, डिस्कवर्ड बाय टेमिन। अब ये जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन है ये कहां देखने को मिलेगा? वेर इट टेक्स प्लेस? इट टेक्स प्लेस इन सम वायरसेस विच हैव आरएनए एज जेनेटिक मटेरियल। हमारे बॉडी में जेनेटिक मटेरियल कौन है? डीएनए है, लेकिन कुछ वायरस में जेनेटिक मटेरियल आरएनए है। तो सच वायरसेस वेर जेनेटिक मटेरियल इज आरएनए, दोस वायरसेस शो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, उन वायरस में रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होता है। इसका बेस्ट एग्जांपल है एचआईवी।
अगर आप एड्स वायरस को देखेंगे तो इन एड्स वायरस जेनेटिक मटेरियल इज आरएनए, बट व्हेन एड्स वायरस एचआईवी वायरस एंटर्स द ह्यूमन बॉडी, जब वो ह्यूमन बॉडी में जाएगा वो अपने आरएनए को बदल देगा डीएनए में, इट कन्वर्ट्स इट्स आरएनए इनटू डीएनए, तो आरएनए से डीएनए उल्टा हो रहा है, दैट्स व्हाई कॉल्ड एज रिवर्स उल्टा. Am I clear now? Ekta, clear? Rakshita, no problem? Any, aur ek bar explain karna hai kuch? Ekta, kuch explain karna hai to boliye. Rakshita, clear hua? प्रीति, एकता, रक्षिता, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेन इज एन एंजाइम. यस, इट्स एन एंजाइम. ए इज ऑलवेज स्टैंड्स फॉर एंजाइम. नो प्रॉब्लम रक्षिता, कुछ है तो बोलिए, और एक बार एक्सप्लेन कर दूंगा. आई डोंट हैव एनी प्रॉब्लम रीडिंग योर टेक्स्ट मैसेज. नो, आगे जाएंगे. ठीक है, what is reverse transcription? One mark PU board question. ठीक है, what is central dogma of molecular biology? One mark recently asked question, I guess 2019. ठीक है, अब ये हो गया about reverse transcription. अब हम चलते हैं one of the important 5 mark question, most important replication of DNA. एकता, प्रीति, अगर आप मुझे सुन रहे हो तो रिमेम्बर इसका वीडियो, नीट लेवल वीडियो मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पर डाला हूँ. गो टू माय यूट्यूब चैनल, प्लीज सब्सक्राइब, यू विल गेट ऑल द वीडियोस. चैप्टर नंबर 1 एक्सट्रीम नीट, चैनल इज सलीम बायोजोन एकेडमी. ठीक है, इफ यू डोंट फाइंड इट, डू वन थिंग, यू मैसेज मी योर WhatsApp me, I'll send you my link. There you can get all the videos. Saleem Biozone Academy, वहाँ पर, ठीक है? इसका video, because यहाँ मैं आपको extreme नीट नहीं पढ़ा सकता, वरना portion कभी complete नहीं होगा. It's impossible to complete neat portion from one teacher. You need 3-4 teachers. So I am adding wherever I can help, I help you all. तो वहाँ पर आप जाकर देखो, इसका video already डाल चुका हूँ. स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए का वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूँ रिसेंट, और एक दो दिन में और बहुत सारे वीडियोस डालने वाला हूँ मैं. रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए, वन ऑफ द इंपॉर्टेंट 5 मार्क क्वेश्चन फॉर योर बोर्ड एग्जामिनेशन. 5 मार्क क्वेश्चन, व्हाट इज रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए? सिंथेसिस ऑफ 2 आइडेंटिकल डॉटर स्ट्रैंड्स. सिंथेसिस ऑफ two identical daughter DNA strands. From what? Parent DNA strand. From one parent DNA strand, or you say molecule. तो सिंपल सी बात है, दो डीएनए से, एक पेरेंट डीएनए से, सॉरी, एक ओल्ड डीएनए से हम दो डीएनए बना रहे हैं. आप ऐसे बोल सकते हो, एक सेल से दो सेल, फ्रॉम वन पेरेंट सेल टू टू डॉटर सेल्स, सेम मीनिंग है. फ्रॉम वन डीएनए स्ट्रैंड टू टू डॉटर डीएनए स्ट्रैंड. नो, ठीक है, ये जो रेप्लिकेशन है, इट इज सेमी कंजर्वेटिव.
रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए, रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए इज सेमी कंजर्वेटिव. Replication of DNA is semi-conservative. Now, what do you mean by semi-conservative replication of DNA? ये question PU board में 1 mark को पूछा जाता है. What is semi-conservative replication of DNA? So let's see, हम ये semi-conservative का meaning क्या है पहले इसको समझते हैं. ठीक है? Now. पढ़ा है वन स्ट्रैंड लच विथ 5' 3' एंड Another strand runs with the 3', 5'. So, ये है parental DNA. For example, अब इस DNA से हम दो DNA बना रहे हैं. That is called replication. तो अब इस एक DNA से हम क्या करेंगे? दो daughter DNA बनाएंगे. Now these two are daughter DNA strands. So अब एक DNA से एक parent DNA से हमने दो daughter DNA strands बनाए. This is replication. But हमने second point क्या पढ़ा था? Replication of DNA is semi-conservative. So what do you mean by that? So you see, ये डॉक्टर स्टैंड को देखते हैं, ठीक है? You look at this doctor stand. Out of the two stand, this one is the oldest parental stand. A label here also. Old parental stand. And if you look at this daughter, this is old strand, old parental strand. लेकिन जो मैंने yellow color में strand draw किया है, तो remember this one is the newly synthesized strand. So, the daughter DNA strands bane, two daughter DNA strands we produce. The daughter DNA strand consists of one old parental strand and one newly synthesized strand. Yani half conserved. Semi matlab kya? Half. Half purana wala aur half naya wala DNA strand rahega. Isme in case of daughter DNA strands. Now this type of replication is called as semi-conservative replication of DNA. So, replication कैसे लिख सकते हैं? Semi-conservative का two daughter DNA strands produce consist. One old parent strand and one newly
synthesize this plan. So half new, half old. That's why replication of DNA is called as semi-conservative replication of DNA. अगर कुछ doubts है तो पूछिए जल्दी से, मैं आपको आपके message पढ़ाऊँ. Yeah, hold on. Sorry. बताता हूँ मैं. कुछ problem है समझने में? कुछ doubts है? अगर कुछ भी डाउट है तो पूछिए. आई एम रीडिंग योर टेक्स्ट मैसेज. कुछ डाउट है तो पूछिए. No doubts. Masira. Chaitra. Preeti. No doubts. Such way, Preeti. No doubts. ठीक है. Now see. Preeti, Ekta. ठीक है. Rakshita. अगर इसको आपको पूरा डिटेल में देखना है तो प्लीज यूट्यूब में यू जस्ट चेक माय यूट्यूब चैनल सलीम बायोजन एकेडमी. सब्सक्राइब टू इट एंड टेल योर फ्रेंड्स आल्सो टू लुक एट द वीडियोस. आई हैव एडेड अ हाई क्लास वीडियो ऑन इट. एक्सट्रीमली यू विल नॉट लर्न एनीवेयर इन दिस वेलकम डिस्ट्रिक्ट पार्ट. दैट कंटेंट आई हैव एडेड. नाउ मैंने क्या बोला था? व्हाट इज रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए? Synthesis of two identical daughter strands. Identical matlab kya hai? You see, ye DNA strand lo ya fir ye lo, these two are same as parent. Ye parent ke jaise hi same rahenge. In other words, ye sabhi tino same hai na. All these two strands, this strand, all are same. So these two daughter strands are same as ठीक है. लेकिन व्हाट इज द प्रूफ? प्रूफ क्या है? डीएनए रेप्लिकेशन इज सेमी कंजर्वेटिव. इसका प्रूफ क्या है? तो लेट्स अंडरस्टैंड एक्सपेरिमेंटल प्रूफ फॉर सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए. तो अब हम सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन को प्रूफ करेंगे. ठीक है. So next slide, experimental proof. What? Semi-conservative replication. आप जब अपने कॉलेज में पढ़ोगे या फिर थोड़ा सा हाई लेवल पर, आपको आपके टीचर ही कंफ्यूज करेंगे. आपके टीचर ही कंफ्यूज करेंगे आप, क्योंकि ये थोड़ा कंफ्यूज है. लेकिन उसके साथ थोड़े बेसिक्स के साथ हम इसको बहुत आसानी से समझ सकते हैं. इस रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए इज सेमी कंजर्वेटिव होता है. ठीक है. तो लेट्स सी इसको. और
मेसेलसन एंड स्टाल एक्सपेरिमेंट Am I audible to all? Am I audible to all? Yes, you can see the board also, am I right? Board dikh raha hai na aapko? Full HD. Theek hai, chalo. डीएनए रेप्लिकेशन सेमी कंजर्वेटिव है, इसका प्रूफ किसने दिया? मेसेलसन एंड स्टाल. सो प्रूफ सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन एक्ट, ये दोनों नीचे में क्वेश्चन है. At DNA level, is given by Meselson and Stahl. At DNA level, is given by Meselson and Stahl in E. coli bacteria. 1958 में. Underline the word. Need already asked question. Semi-conservative replication of DNA. Sorry, at DNA level. Here what? Need already asked question. And same thing. Semi-conservative replication of DNA at chromosome level. Understand the word at chromosome level is given by Taylor. Is given by Taylor. Am I clear? मैं बहुत स्लो जा रहा हूं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो. ठीक है. इन विशिया फावा एक प्लांट है. इन विशिया फावा पर यूजिंग रेडियो एक्टिव एलिमेंट, दैट इज ये यूज किया उसने. H3H1. Hope you can see it. ये दोनों क्वेश्चन नीट लेवल पर ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं. दोनों क्वेश्चन नीट लेवल पर ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं. सेमी कंजर्वेटिव एप्लीकेशन एट डीएनए लेवल, सेमी कंजर्वेटिव एप्लीकेशन एट क्रोमोसोमल लेवल. दोनों क्वेश्चन पूछे गए हैं. कुछ डाउट्स हैं तो पूछिए. लेकिन याद रखना, आपको जो बोर्ड एग्जाम के हैं वो आपको इसको लेकर पढ़ना है, यानी कि डीएनए लेवल. ये नीट में पूछा है इसीलिए मैंने बता दिया. टेलर विशिया फावा यूजिंग ये क्वेश्चन पूछा है. एक बार पूछा है, एक बार पूछा है.
एंड दिस वाज आस्क्ड डीएनए लेवल. तो रिमेंबर टोटल यहां पर तीन एनएलवी लेवल क्वेश्चंस हैं व्हिच आर ऑलरेडी आस्क्ड. तो डाउट से पूछिए जल्दी से. नहीं, इट्स अ प्लान. कुछ प्रॉब्लम है तो पूछिए जल्दी से. कुछ डाउट्स है? एनीथिंग यू वांट मी टू रिवाइज फ्रॉम दिस? नो प्रॉब्लम. नो, ठीक है. सी, आई एम टीचिंग यू सम बेसिक्स, यू शुड अंडरस्टैंड इट फर्स्ट. ठीक है, कुछ बेसिक्स आपको अंडरस्टैंड करने हैं. I am repeating my words again. We are not studying about Taylor chromosome level. नहीं, we are studying about Mendelssohn and Stahl experiment. ठीक है? This is again a 5-mark question and there are many tricky questions. यहाँ पर से in case of heat. So see what Mendelssohn and Stahl did. इन्होंने क्या किया? Mendelssohn and Stahl cultured E. coli. Mendelssohn and Stahl, these two cultured E. coli bacteria in a medium containing radioactive nitrogen CN50. Remember, radioactive nitrogen is rightful. Nitrogen, iska naam hai N50. In the form of NH4Cl. इस सेंटेंस को समझने में कुछ प्रॉब्लम है तो बोलिए जल्दी से. याद रखना, मैं बेसिक पढ़ा रहा हूं ताकि